बच्चों, कैसे हो सब? कल मैंने आपको चित्र बनाना सिखाए थे ना, बर्ड का चित्र बनाना सिखाया था ना। तो आज हम उसमें रंग भरेंगे। तो सब लोग एक्साइटेड हो कलर करने के लिए? ठीक है, चलो आप लोग सब एक सर्कल में बैठ जाइए और अपने अपने चित्र अपने पास रखिए। सबके पास है ना सबके चित्र? लेके आए हो ना? ठीक है, अब मेरे पास ही है मेरा चित्र। अब आप बर्ड्स में अलग अलग कलर करोगे। बर्ड्स के देखो, बर्ड्स के फेस में ऑरेंज कलर करो, ठीक है? दोनों फेस में ऑरेंज कलर। इसका ये वाला है ना पंख है, ये दोनों पंख, इन दोनों पंखों में आप करोगे पिंक कलर, ठीक है? और ये जो आगे वाला है इसका पेट है, इसमें करोगे येलो कलर। और ये जो डंडी है इसमें करोगे ब्राउन कलर। और पत्ती में ग्रीन कलर। और जो इसके ये नीचे वाले पंख है इसमें हम करेंगे रेड कलर। तो स्टार्ट करो कलर करना। एक साथ नहीं, जो कलर आपको मिल रहा है उससे करते जाओ। जैसे कि पहले आपको ब्राउन मिल गया तो आप डंडी में कर दो। लो माई, वो रहा, 1 बाय 1 करो, क्योंकि हमारे पास कलर की क्वांटिटी कम है तो 1 बाय 1 करेंगे। देखो रेड कलर, देखो ये विंग्स में कर लो बस इतने तो करो। पहले डंडी में करो ब्राउन कलर, ये रहा रेड। चलो मैं भी करती हूँ। ओके, अब रेड कलर कर लो। इसमें रेड ले लो। हाँ, ब्राउन कलर करेंगे हम डंडी में। पेड़ की लकड़ी ब्राउन होती है ना? चलो अच्छी बात है, आपको पता है। और कलर को बिल्कुल भी बाहर नहीं निकालना है, आपको सुंदर कलर करना है। ऑरेंज कलर मैंने किसमें बताया था? फेस में बताया था ना? अरे आराम से बेटा, ये तो एक ही है तो 1 बाय 1 मैं करूँगी, उसके बाद कोई एक करेगा, फिर उसके बाद कोई एक करेगा। आप इसमें करो येलो कलर करो, इसमें करो, इसमें करो, फिर आप उसको पास करना, वो उसको करेगा। क्या हुआ? अरे 1 बाय 1 जैसे वो कलर पड़ा है तो वो पिंक नहीं है तो इसके अंदर आप दूसरा कलर कर लो। ब्लू कलर अच्छा लगेगा। ऐसे नहीं लाएंगे तो जाएगा। लो ब्लू कलर विंग्स में करो। लो येलो कलर कर लो। कौन फ्री है? येलो कलर करो। ये पहले वो वाला करो जो मैंने दिया। तो एक में क्यों कर रहे हो बेटा? दोनों में कर लो पहले एक साथ येलो कलर। भूल जाते हो क्या? इसकी चोंच में स्काई ब्लू कलर कर लो। कर लिया कि चोंच में? करो करो। आपने कौन सा कलर नहीं किया? ब्लू कलर नहीं किया आपने। ये करो, इसमें ये वाला करो। ऑरेंज कलर करो, ऑरेंज। हाँ हाँ, मेरा तो डन हो गया। मेरा भी डन हो गया। करो जल्दी करो, वेट फास्ट। मेरा भी होगा। सी नेवर। हाँ जल्दी करो माही।
लाओ मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ, आप थोड़ा धीरे कलर कर देना। हो गया आपका भी, चलिए सोच में करो बेटा, आपका हो गया। करो नहीं जल्दी करो। लेना हो गया, पेंसिल रख दो नीचे। जिसका हो गया अपने इसको पेपर को नीचे रख दो। हाँ नीचे रख दो। अंशु खेलना नहीं है बेटा, रख दो उसको। रजिस्टर नीचे रखो। हो गया ना? चलो अब सब वन बाय वन एक दूसरे की ड्राइंग देखेंगे। सी देखो माई ने कैसी बनाई है, अच्छी लग रही है ना? बिल्कुल भी कलर बाहर नहीं निकाला है, बहुत ही सुंदर कलर किया माई ने। वेरी गुड माई। फिर ये है प्रिंस की बर्ड्स देखो दोनों कितनी सुंदर लग रही है। ये है अंशु की बर्ड्स, सी कलर बहुत ज्यादा बाहर निकाला है बट फिर भी अच्छी लग रही है। वेरी गुड। ये है अंशु की, ये देखो कितनी सुंदर की है, बिल्कुल भी कलर बाहर नहीं निकाला है और बहुत ही प्यारा कलर किया है। और ये किसने बनाई है? विराट ने बनाई है। देखो बर्ड्स भी कैसी लग रही है, पर एक बार ट्राई किया है तो इसके लिए क्लैपिंग होनी चाहिए विराट के लिए। क्लैपिंग करो विराट के लिए, नेक्स्ट टाइम बेटर बनेगी। तो कैसी लगी एक्टिविटी आपको? अच्छी लगी? आप घर पे भी आप ड्राइंग बनाओगे ना? ठीक है, चलो बाय।